मैं राजकुमार हूँ, 84 विधायक प्रत्याशी। और आप सबको जानकारी है कि 25 तारीख को मतदान है इस लोकतांत्रिक व्यवस्था को बचाने के लिए। 2018 के अंदर भी आप सबने मुझे विधायक प्रत्याशी बनाया और रात दिन मेहनत करके जिताया। मैंने इन 5 सालों के अंदर जो भी साथी मेरे घर पे आया, मेरे से संपर्क किया, हर व्यक्ति का मैंने काम किया है। 84 के विकास में कोई किसी प्रकार की कमी नहीं आने दी है और अनुसूचित क्षेत्र के हक अधिकार को लेकर मैंने रात दिन मेहनत की है। अब आप सबको जानकारी में है कि आके सारे जो विरोधी दल है एक एकजुट होके हराने की कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन मैं जनता से अपील करना चाहता हूँ कि इनके बहकावे में नहीं आना है। आज 23 तारीख हो गई है, आज और कल का दिन है, 2 दिन है। मैं 84 के सारे कार्यकर्ताओं से, सारी जनता से अपील करना चाहूंगा। अपना माहौल बहुत अच्छा है, आप सब मेरे साथ दिल से जुड़े हुए हो। आप सभी से अपील है कि कोई भी बौखलाया हुआ व्यक्ति अगर अपन से लड़ाई झगड़ा करने आए, कोई भी प्रकार की हरकतें करने आए, अपन को किसी से नहीं उलझना है, शांतिपूर्वक तरीके से मतदान करवाना है। किसी भी प्रकार की अपनी तरफ से गलतियां, कोई सामने से भी लड़ाई करने आता है तो भी हमको किसी प्रकार से उलझना नहीं है। हमें एक ही लक्ष्य हासिल करना है कि हमें जीतना है, इसलिए आप सबको किसी से उलझना नहीं है, शांतिपूर्वक तरीके से काम करना है और 2 दिन ये शांतिपूर्वक तरीके से निकालना है। मैं आपको मेरे मैसेज के माध्यम से आप तक अपील करना चाहूंगा, शांतिपूर्वक से मतदान कराना है। कई साथियों से हो सकता है समय के अभाव में मैं नहीं मिल पाया हूँ, कई गाँव में मैं नहीं आ पाया हूँ शायद, तो आप सबसे अनुरोध है कि आप निश्चित रहे, भले अपना मुलाकात नहीं हो लेकिन आपका भविष्य में किसी भी प्रकार का कोई भी कामकाज होगा हम मिलकर करेंगे। 84 के क्षेत्र के विकास को लेकर आगे काम करेंगे। आप सबसे पुनः अपील है कि जिनको मैंने इन 5 सालों के अंदर हर व्यक्ति को जितना हो सके इतना मैंने मदद किया है, समुदाय को लेके रात दिन मेहनत किया है, साथ ही किसी भी वर्ग का व्यक्ति आया मेरे पास, मैंने हर व्यक्ति का, हर वर्ग के व्यक्ति का काम किया है, तो आपसे अनुरोध है 25 तारीख को मुझे मेरा जो चुनाव चिन्ह है हॉकी स्टिक, जिसको अपने लोकल लैंग्वेज में कहते हैं गिड़ा, तो गिड़िया के निशान पे वोट देके विजय बनाए। आप सबको धन्यवाद, आभार, जय जवाहर।